हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बंदा जायज कमाई करता हो, हलाल रिस्क कमाता हो और मेरी सुन्नत पर अमल करता हो, और लोग उस पर एतमाद करते हो कि ये किसी का नुकसान नहीं करेगा, एतमाद हो लोगों को, यानी वो अगर उसके पास कोई चीज ठीक कराने दे आए हैं तो वो सही करेगा, मशवरा करेंगे तो सही देगा, सही जगह पे उसको लेके जाएगा, लोग एतमाद करते हो, खाना जायज खाता हो, सुन्नत पर अमल करता हो और लोग उस पर एतमाद करते हो, तो हुजूर फरमाते हैं मर्द हो या औरत हो, रब उसे जन्नत अता करेगा।